सुबह 10 बजे मैं निकल गया फ्लाइट पकड़ने। मैं एक स्टोन टाइम फ्लाइट में बैठा था। हमारी फ्लाइट डिपार्चर कर गई और मैं उड़ गया आसमान में। ऊपर से बहुत अच्छा नज़ारा दिख रहा था। वहाँ पहुँचने के बाद मैं अगले दिन निकल गया स्टैचू ऑफ यूनिटी देखने। वहाँ पहुँचने के बाद मैं स्टैचू देखा और उसके बाद मैं अक्षरधाम मंदिर वहाँ मैं घुमा कुछ देर और मैं निकल गए बस पकड़ने के लिए। और अगले दिन मैं पहुंच गया सोमनाथ, वहां दर्शन किया और रात में निकल गया स्टेशन के लिए। फिर वहां से मैं निकल गया द्वारिका के लिए। वहां भी पहुंचने के बाद दर्शन किया और फिर निकल गए द्वारिका भेट। वहां पहुंचने के बाद हम सब बोट से गए दर्शन करने और दर्शन करने के बाद निकल गए स्टेशन ट्रेन पकड़ने। उसके बाद हम सब पहुंच गए प्रयागराज।